जिस प्रकार छिंदवाड़ा में कुछ मासूम बच्चों की मृत्यु हो गई है, हम और हमारी पार्टी इस बात को लेकर संवेदना व्यक्त करती है। और कहीं ना कहीं जो लगातार सत्ता दल के जो मंत्री हैं, जो पद पर बैठे हैं हुए हैं, वो अपने पद से इस्तीफा दें, जवाबदेही तय करें, जो भ्रष्ट अधिकारी हैं उनके ऊपर कार्रवाई हो। कहीं ना कहीं देखने में आ रहा है कि पूरी एक चेन और एक कड़ी चल रही है, कोई इस चीज़ की जवाबदेही नहीं मानने को तैयार है, जिसको लेकर समाजवादी पार्टी ने आज जबलपुर मालवीय चौक में राजेंद्र शुक्ला स्वास्थ्य मंत्री का पोस्टर जलाए हैं, उनके पोस्टर ज़मीन में चिपकाए हैं और मीडिया के माध्यम से ये मांग की है कि अगर आपके अंदर थोड़ी भी इंसानियत हो तो आप अपने पद से इस्तीफा दें। क्योंकि कहीं ना कहीं देखने में आ रहा है कि मध्य प्रदेश के अंदर लगातार स्वास्थ्य व्यवस्थाओं का ग्राफ जो है वो गिरता जा रहा है। आज हमारे पड़ोस में नागपुर जैसे ज़िले में आपको जाकर बाकी लोगों को इलाज करने पड़ रहा है। इससे ये बात साबित होती है कि मध्य प्रदेश के अंदर स्वास्थ्य व्यवस्था बिल्कुल चरमराई हुई है, जिसको लेकर रिपोर्ट जांच करने में देरी क्यों हुई, क्या लगा? इसलिए की जा रही है क्योंकि सब मिली भगत है, सब कमीशन खोरी चल रही है। कमीशन खोरी के दम पर सारी शहर में दवाइयां बिक रही हैं, पूरे प्रदेश में बिक रही हैं। जिन दवाइयों का मापदंड चेक करना चाहिए वो अधिकारी चेक नहीं करते, जिसको लेकर ये जनहानि हुई है और ऐसी अनेकों जनहानि हुई है। पर ये बेशरम जो पद पर बैठे हैं, इनको किसी प्रकार की निरस्ता नहीं है, किसी भी प्रकार की इनकी जवाबदेही नहीं है। 2 दिन चिल्लाते हैं और फिर शांत होते हैं, जिसको लेकर समाजवादी पार्टी ने आज ये मांग की है कि वो अपने पद से इस्तीफा दें, नहीं तो आने वाले समय में हम उनका पिंडदान भी करेंगे।